किसान को रास्ते में एक चमकता हुआ अंडा मिलता है। किसान बहुत खुश हो जाता है। किसान अंडे को घर ले आता है। अगले दिन अंडे से एक सुनहरा कबूतर निकलता है। अब कबूतर बड़ा हो जाता है और रोज एक सोने का अंडा देने लगता है। किसान बाजार में सोने के अंडों को बेचकर बहुत अमीर हो जाता है। एक दिन एक सांप कबूतर के सारे अंडे खा जाता है। किसान गुस्से में सांप को मार डालता है, लेकिन कबूतर रोने लगती है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।